हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्निकल पैक यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में करने वाला है डेल कंपनी की तरफ से आने वाले एक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि मैंने इस कीबोर्ड को कहां से ख़रीदा है। तो दोस्तों मैंने इस कीबोर्ड को ऑफलाइन दुकान से ख़रीदा है और मुझे ये 500 रुपये का मिला है और ये 3 साल की वारंटी के साथ मुझे ये मिला है। दोस्तों अगर आप इसे अमेजोन या फ्लिपकार्ट से खरीदोगे तो वहाँ पर इसका जो प्राइस है, अमेजोन पर इसका प्राइस जो अब है वो है 548 रुपये और वहाँ पर 1 साल की वारंटी के साथ ये मिलता है। और फ्लिपकार्ट पर भी कुछ इस तरीके का इसका प्राइस दिया गया है, वहाँ पर भी 1 साल की वारंटी के साथ ये मिलता है। तो दोस्तों जब आप इसे खरीदोगे तो कुछ इस तरीके की ये पन्नी के अंदर मिलेगा। तो चलो इसे पन्नी से बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के डिब्बे में आता है। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है डेल और यहाँ पर लिखा है मल्टीमीडिया कीबोर्ड और इसका जो मॉडल नंबर दिया गया है वो दिया गया है KB216। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है 3 ईयर वारंटी और यहाँ पर QR कोड दिया गया है। दोस्तों जो ओरिजिनल कीबोर्ड आते हैं वहाँ पर इस तरीके से QR कोड दिया रहता है। अगर आप इसके पीछे की साइड देखें तो कुछ इस तरीके से दिया गया है, यहाँ पर भी मल्टीमीडिया कीबोर्ड लिखा हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। उसका जो प्राइस दिया गया है 1799 रुपये, जबकि मैंने इसको 500 रुपये में ख़रीदा है और कुछ इस तरीके से ये दिया गया है। अगर इधर की साइड देखें तो कुछ इस तरीके से दिया गया है और पीछे की साइड भी कुछ इस तरीके से दिया गया है। अगर इसकी साइड में देखें तो कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। तो चलो इसे डिब्बे से बाहर निकालते हैं। तो आप देख सकते हो इसकी यहाँ पर सील दी गई है, इसे सील को काटते हैं। तो दोस्तों मैंने इसकी सील काट दी है। तो चलो इसे डिब्बे से बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसके अंदर इस तरीके का निकला है और ये डिब्बा है खाली, इसे रखते हैं साइड। तो दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का डिब्बा इसमें से निकला है। यहाँ पर डेल लिखा हुआ है और यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है और यहाँ पर ये कीबोर्ड का आइकन बना हुआ है और पीछे की साइड आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। तो चलो इसे डिब्बे से बाहर निकालते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये कीबोर्ड निकला है और उसमें एक यूज़र मैनुअल भी दी गई है शायद। इसे डब्बे को रखते हैं साइड। तो आप देख सकते हो ये यूज़र मैनुअल है, पता नहीं क्या है। तो दोस्तों इसे भी रखते हैं साइड। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये निकला है। तो चलो पन्नी से इसे बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो, आप इसके बटन भी देख सकते हो किस तरीके के दिए गए हैं। मैं आपको साइड से दिखाता हूँ और इस तरीके से भी दिखाता हूँ। अगर इसके पीछे की साइड देखें तो कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप इसको यहाँ से इस तरीके से ये निकाल सकते हो। दोस्तों अगर इसके वायर की बात करें तो चलो देखते हैं इसका वायर कितना लंबा है। दोस्तों मुझे लगता है इसका जो वायर है वो 1.5 मीटर के आसपास है, करीब 1.5 मीटर ही है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारा मेन कीबोर्ड है और यहाँ पर लिखा हुआ है डेल और यहाँ पर इनकी लाइट जलने के आइकन भी बने हुए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। तो फ्रेंड्स मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।